नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा अल्कॉफ ड्रॉप्स का रिव्यू। दोस्तों जब भी आप चाहेंगे इसे खरीदना तो ये वीडियो अवश्य देख लेना। दोस्तों ये बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का कफ एंड कोल्ड ड्रॉप्स है जिसका निर्माण किया है अल्केम लैबोरेटरीज ने। दोस्तों जब भी आपके बच्चों को चेस्ट कंजेशन होता है, छाती में कफ ज़्यादा जमा हो जाता है या फिर कफ के या फिर कोल्ड के सिम्टम्स दिखते हैं, यानी कि अगर चेस्ट कंजेशन ज़्यादा हो तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों मार्केट में मिलने वाली ये जेनरिक दवा में से एक है जो 3 कंटेंट से बना हुआ है। दोस्तों इसमें है एम्ब्रोक्सोल, टर्बुटालिन और गुआफेनिसिन। ये चेस्ट में जमा कफ को पतला कर बाहर निकालने के लिए बहुत ही फायदेमंद है। छोटे बच्चों के लिए, खासकर 2 साल की कम उम्र के बच्चों के लिए यह डॉक्टर लिखते हैं। दोस्तों ये शेड्यूल एज ड्रग है, इसे डॉक्टर की सलाह के बिना इस्तेमाल करना अनिवार्य नहीं रहेगा, फायदेमंद रहेगा। इसका डोज आपको ड्रॉपर के सहारे देना है। मार्केट में बहुत सारे एंटी कोल्ड या फिर कोल्ड एंड कफ ड्रॉप्स मौजूद है जो बहुत सारे पेडियाट्रिशियन लिखते हैं। अगर आपके पास कोई 2 पैसे कम है तो आप ये जेनरिक मेडिसिन खरीद सकोगे, इसका फ़ायदा उठा सकोगे, मगर डोज डॉक्टर ही आपको बता सकता है। दोस्तों यह जो ड्रॉपर आपको मिला है, देखिए 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, 0.5 ml यानी कि ½ ml ऐसा नापने के लिए दिया जाता है। अल्कॉफ ड्रॉप्स 15 ml का है जिसकी कॉस्ट है 66 रुपीज़। एक्सपायरी देखकर आप खरीद लेना। देखिए दोस्तों, हर माताओं को लगता है कि उनका बच्चा स्वस्थ रहे। जब भी बच्चा बीमार हो जाता है तो वो ठीक करने के लिए यह मेडिसिन ले सकती है, दे सकती है। अल्कॉफ ड्रॉप्स के इस्तेमाल से आपको राहत मिलेगी ताकि आपके बच्चे चेस्ट कंजेशन से राहत मिले। चेस्ट कंजेशन नहीं होगी, चेस्ट में जमा जो भी कफ है उसे बाहर निकालने के लिए बहुत ही फायदेमंद है। चेस्ट में कफ ज़्यादा जमा हो सकता है, उसी बीच में अगर बुखार आ सकता है, निमोनिया हो सकता है, इसलिए चेस्ट में कफ जमा होने ना दे। मेरी रिक्वेस्ट है, जो भी नई माताएं बनी हुई है, उनकी डिलीवरी हो चुकी है और बच्चे को कफ हुआ है तो डॉक्टर की सलाह से आप इसे दे सकते हैं। अगर आपको ये जानकारी पसंद आती है तो लाइक शेयर करना ना भूलिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।